बिल्ली करती म्याऊ म्याऊ म्याऊ, छोटी सी बिल्ली वाव वाव वाव। साफत साफत उसकी मूंछें, गोल गोल आंखें चाउ चाउ चाउ। बिल्ली आई छुपके छुपके, देख रही है इधर उधर कर। क्या मिलेगा खाने को भाई, दूध या मस्ती का सफर है। बिल्ली बोली म्याऊ म्याऊ म्याऊ, मुझे चाहिए दूध का बोलरा। दूध पी के नाची बिल्ली, खुश हो गया उसका सोलरा। बिल्ली कोड़ी सोफा ऊपर, फिर से नीचे आई फुड़क कर। मम्मी बोली अरे अरे, बिल्ली ने की शरारत झटक वन। बिल्ली देखे चूहा भाई, चूहा भागा फस्ट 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 डरा। बिल्ली हंसी म्याऊ म्याऊ म्याऊ, गेम हो गया सुपर फास्ट डर। बिल्ली सोती दिन भर भर, सपने देखे मीठी बात। कभी वो रानी बन जाती, कभी शहज़ादी, साथ साथ है रंग। शाम हुई तो बिल्ली उठी, खेली गुड़िया बॉल के साथ गयम। बच्चे बोले वाह वाह बिल्ली, तू है सबकी प्यारी बात एकदम। बिल्ली करती म्याऊ म्याऊ म्याऊ, सबसे प्यारी सबसे क्यूट है रात। डांस करे क्लब क्लब के साथ, बिल्ली बनी सुपरस्टार उठ जाओ। म्याऊ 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 सब बोले, गाओ नाचो साथ साथ। बिल्ली वाली राइम पे बच्चों, मस्ती होगी दिन और रात कल। अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आहा टमाटर बड़े मजेदार, लाल लाल जैसे गुलगुलाकार। आहा टमाटर बड़े मजेदार, लाल लाल जैसे गुलगुलाकार। गालों जैसा चमकता रंग, देखो कितना प्यारा सा ढंग। सलाद में जाए तो बड़े स्वाद, रोटी संग खाए पूरा परिवार। कभी चटनी कभी सूप बन जाए, सबकी थाली में मुस्कुराए। आहा टमाटर बड़ा ही यार, सब्जियों का राजा शानदार। आहा टमाटर बड़ा ही यार, सब्जियों का राजा शानदार। आहा टमाटर बड़े मजेदार, चुपो टमाटर बड़े मजा ढंग। आहा टमाटर लाल टमाटर, जैसे लाल लाल गुलकार। गालों जैसा चमकता रंग, देखो कितना प्यारा सा ढंग। सलाद में जाए तो बढ़े स्वाद, रोटी संग खाए पूरा परिवार। कभी चटनी कभी सूप बन जाए, सबकी थाली में मुस्कुराए। आहा टमाटर बड़ा ही यार, सब्जियों का राजा शानदार। आहा टमाटर बड़ा ही यार, सब्जियों का राजा शानदार। आहा टमाटर बड़े मजेदार, आहा टमाटर बड़े मजेदार। आहा टमाटर लाल टमाटर, जैसे लाल लाल गुलकार। अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आलू का चालू बेटा कहाँ गए थे, बैंगन की टोकरी में सो रहे थे। टोकरी हिली तो जाग गए थे, हंसते हंसते भाग गए थे। आलू का चालू बेटा कहाँ गए थे, बैंगन की टोकरी में सो रहे थे।
कस दिए हंस रहे थे। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे, बैंगन की टोकरी में सो रहे थे। दौड़े टमाटर लालू पास, बोले चलो खेले आज। भिंडी बोली झूला झूला, गाजर लाई मीठा हलवा। सबने मिलकर मस्ती की, खुशियों की हुई बरसात। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे, बैंगन की टोकरी में सो रहे थे। आलू कचालू। अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तोता हूँ मैं, तोता हूँ, हरे रंग का तोता हूँ। लाल लाल मेरी छोटी चोंच, बोलूं हेलो रोज रोज। पेड़ों पर मैं उड़ता जाऊं, सबको हंसता हंसता पाऊं। आम मिर्ची मुझे है प्यारी, मस्ती में कटती दिन दिहाड़ी। नाचूं गाऊं सुबह शाम, जंगल में है मेरा नाम। तोता हूँ मैं, प्यारा तोता हूँ माँ, बच्चों का हूँ मैं ही तोता। तोता हूँ मैं, तोता हूँ, हरे रंग का तोता हूँ। अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जॉनी जॉनी यस पापा, मुस्कुराया बोला हाँ पापा। चीनी खाई बताओगे आ, जॉनी बोला नहीं पापा। झूठ बोला पूछा पापा, जॉनी बोला, नहीं पापा। मुंह खोलो हा हा हा, सबने देखा हा हा हा। जॉनी हंसा खेला, कुत्तर खिलौनों से घर भर गया आ। पापा बोले अच्छे बनो, सच बोलो प्यारे जॉनी थे। जॉनी बोला सॉरी पापा, गलती फिर न करूँगा एक। मम्मी आई प्यार लुटाया, जॉनी को गले लगाया दे। मम्मी बोली बच्चे अच्छे जब वो सच कहते हैं चुर। जॉनी बोला मैं भी अच्छा, सच की राह चलूंगा। घर में गूंजी हंसी खुशी, खुशियों का मौसम आया। जॉनी जॉनी गुड बॉय बेटा, सबने प्यार जताया। पढ़ो लिखो खेलो कूदो, सबकी बात सुनो हो। सच बोलो अच्छे बनो, यही है प्यारा मंत्र पर। जॉनी जॉनी यस पापा, सब बोले शाबाश बेटा एक। अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तितली उड़ी, बस में चढ़ी, खिड़की से बोली हाय। बड़ी बस चली, हॉर्न बोला। तितली ने पंख हिलाया थोड़ा है, लाल सीट पर जाकर बैठी। नीली टोपी उसने पहनी,
रुकी दरवाजा खुला, तितली उड़ी बाय बाय बोला हाँ दिन, बच्चे बच्चे बोले क्या मजा, का मजा। तितली आई हंसी बिखरावे। अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।